आपने भी ऐसे कई सीन मूवी में देखे होंगे जिसमें एक हाई स्पीड चलती हुई कार एक ट्रक में चढ़ जाती है। तो क्या रियल में भी ऐसा हो सकता है? इसी को देखने के लिए मिथबस्टर ने एक टेस्ट किया, जिसमें उन्होंने सबसे पहले एक ट्रक और एक स्पोर्ट कार का इंतजाम किया और खुद ड्राइवर बनके इस टेस्ट को चालू करते हैं। और जब गाड़ी 50 की एमएच पकड़ लेती है तब उसे ट्रक पर चढ़ाया जाता है और गाड़ी बगैर किसी दिक्कत के ट्रक के अंदर चली जाती है। और जब इसे हाई स्पीड कैमरे से देखा जाता है तब पता लगता है जैसे ही टायर रैम से टकराए तो उनकी स्पीड कम हो जाती है, जिससे कार को रुकने का समय मिल जाता है और कार बगैर किसी दिक्कत के अंदर चली जाती है। इसीलिए इस बार गाड़ी की स्पीड को बढ़ाकर 80 की एमएच कर दिया जाता है। और जब कार को चढ़ाया जाता है तो इस बार भी कार बड़े आराम से अंदर चली जाती है और जब रिटर्न किया जाता है तो आराम से वापस आ जाती है।